आप देख सकते हैं ये गेहूं का खेत में चिड़ैया का घोंसला है। जो छोटा सा बर्ड होता है ना, उसका घोंसला है। और इसमें 2 बच्चे भी हैं, देख सकते हैं आप। दिख नहीं रहा है, इसको छाया के लिए ये किए थे। देख सकते हैं ये 2 बच्चे इसमें। पूरे खेत कटने के बाद भी यहाँ पे हमारे किसान भाइयों ने छोड़ दिए इतने पौधे। इसी में घोंसला बना के ये 2 बच्चा बर्ड का है, देख सकते हैं।